मैं आपके लिए बहुत हेल्दी तिल गुड़ मूंगफली के लड्डू लेकर आई हूँ। इसमें बहुत सारे गुण होते हैं। सर्दी का मौसम है, ये शरीर को गर्म रखते हैं, बोन्स को मजबूत रखते हैं और सर्दी खांसी से भी बचाते हैं और बुजुर्ग लोगों के लिए बहुत ही हेल्दी है। बच्चे हों या बड़े, ये सभी लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी हैं क्योंकि गुड़ में अधिक मात्रा में आयरन होता है। तिल में बहुत अधिक कैल्शियम होता है, हड्डियों को मजबूत रखता है, जोड़ों के दर्द को दूर करता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना शर्मा, अनोखा संजीवन चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैंने तिल और गुड़ के लड्डू बनाने के लिए पीनट लिए हैं 250 ग्राम और सफ़ेद तिल लिए हैं 250 ग्राम, गुड़ भी लिया है 250 ग्राम, यानी तीनों चीज़ों को बराबर अनुपात में लिया है। थोड़ा सा घी लिया है और इलायची पाउडर लिया है। अब लेंगे एक फ्राई पैन, इसमें डालेंगे पीनट और पीनट को रोस्ट करेंगे। गुलाबी गुलाबी होने तक रोस्ट करेंगे। अब हमारे पीनट रोस्ट हो गए हैं। अब इनको ठंडा होने देंगे और इसके बाद छिलका उतार देंगे। अब तिल को भी रोस्ट करेंगे, खुशबू आने तक ही रोस्ट करेंगे, अधिक रोस्ट नहीं करेंगे, नहीं तो हमारे तिल खराब हो जाएंगे और लड्डू का टेस्ट भी खराब हो जाएगा। लो फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। तिल का कलर बस चेंज हो जाए, लगातार चलाते रहेंगे जिससे जले नहीं। तिल रोस्ट होने की पहचान है, तिल में खुशबू आ जाएगी और चट चट की आवाज़ आएगी और गोल्डन कलर हो गया है। बस इतना ही रोस्ट करना है। इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तिल का बस इतना ही कलर चेंज करना है, ज़्यादा नहीं करना है। हमारी मूंगफली ठंडी हो गई है। अब इनके छिलके उतार लेंगे इस तरीके से। देखिए, हमने सारी मूंगफलियों के छिलके उतार लिए हैं। अब इनको मिक्सी में दरदरा कर लेंगे। फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे क्योंकि लड्डू खाते समय मूंगफली मुंह में आती है ना, तो बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम पैन में घी डालेंगे और गुड़ को मेल्ट करेंगे। गुड़ को चलाते रहेंगे। गुड़ कम पक गया तो लड्डू सॉफ्ट हो जाएंगे। गुड़ को तब तक पकाना है जब तक झाग जैसे न दिखे। आप देख सकते हैं गुड़ में बबल्स आ रहे हैं। गुड़ को हमने अच्छे से पका लिया है, इससे अधिक और नहीं पकाएंगे। अब इसमें मूंगफली डाल देंगे। इसके बाद रोस्ट किए हुए तिल डाल देंगे। गैस को ऑफ कर देंगे और गैस ऑफ करने के बाद सारे प्रोसेस को वेरी फास्ट करेंगे, नहीं तो गुड़ का जमना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर सबको मिला देंगे। गैस को ऑफ किया हुआ है, फटाफट गुड़ में मिला देंगे। जैसे जैसे गुड़ ठंडा होगा वैसे ही जमना शुरू हो जाएगा। ये प्रोसेस हमें बहुत ही फास्ट करना है। मैंने इसे मिला लिया है। अब इसके लड्डू बनाना शुरू कर देंगे। इस मिश्रण को ठंडा नहीं होने देना है, इसलिए इसके जल्दी से लड्डू बनाएंगे। हमने घी लिया है, हाथों में लगा लेंगे और मिश्रण को इस तरीके से उठाएंगे। अब लड्डू बनाएंगे। यह प्रोसेस बहुत ही सावधानी से करना है क्योंकि गुड़ गरम हाथों में चिपकता है। अब एक लड्डू बना लिया है, अब दूसरा लड्डू भी बना लेते हैं। आपके घर में और भी मेंबर्स हैं तो वे भी बनवा सकते हैं। गुड़ ठंडा होने से पहले, क्योंकि गुड़ ठंडा हो जाएगा और हार्ड हो जाएगा, इसलिए जल्दी जल्दी बनाते जाएंगे। गुड़ ठंडा हो जाएगा तो थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। आप चाहें गुड़ को थोड़ा पिघला लें, दोबारा से फिर ऐसे ही लड्डू बनाएंगे। दोबारा पिघलाने से लड्डू हार्ड हो जाते हैं। कोशिश करें पहली बार में ही गर्म मिश्रण से ही बनाएं। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय बाय।